डे 5 ऑफ द लॉकडाउन और पहला संडे लॉकडाउन का। अभी जो आपने वीडियो के पहले क्लिप देखी वो मेरी एक बाइक राइड की क्लिप थी जो मैं यूजुअली संडे को किया करता था, और अभी मैं आपको नहीं बता सकता कि कितनी वियर्ड फीलिंग है कि संडे को मैं तो 3 बजे उठ रहा हूँ और मैंने बाइक राइड नहीं करी है। ऑल द बाइकर्स जो मेरे सब्सक्राइबर्स जो वीडियो देख रहे हैं, यार आप लोग फील कर सकते होगे कि संडे को बाइक बाहर ना निकलना कैसा फील होता है। बहुत वियर्ड, राइट? सो अभी तो कुछ भी नहीं कर सकते, एक बार जरूर बाइक को जाके नीचे देखूंगा कि वो सही है या नहीं और चल रही है कि नहीं चल रही है, क्योंकि बहुत दिनों से नीचे खड़ी हुई है। काफी लेट सोए थे यार, कल रात में एक नई सीरीज आई है वूट पे, असुर, वो देखी। ठीक है, मेरे रिव्यूज के हिसाब से वन टाइम वॉच है। आप अगर घर पे हो और अगर कुछ नहीं मिल रहा है नेटफ्लिक्स पे और अमेजोन पे देखने के लिए, तो प्लीज वूट पे जाओ और एक बार देख लो। वन टाइम वॉच इज माई रिकमेंडेशन। अभी घर के सारे काम खत्म करेंगे, आज संडे मनाएंगे, कपड़े वपड़े धोएंगे और उसके बाद आपको मिलेंगे शाम को। आई एम बैक एंड सुबह के 5:10 हो रहे हैं और बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला आज वीडियो बनाने का। पूरा का पूरा दिन ऑफिस के काम में चला गया, घर के कोई काम नहीं हो पाए, बाइक का भी काम था वो भी नहीं हो पाया। A lot of things were supposed to be done but nothing could be accomplished at the end of the day. अभी बहुत नींद आ रही है, सो आई थिंक मुझे ये वीडियो यहीं ख़त्म करना पड़ेगा। नॉट मच इन द वीडियो, बट यहाँ तक आए हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। डिसलाइक भी कर सकते हो बट मत करना यार। आई थिंक आई विल सी यू अगेन इन द नेक्स्ट वीडियो। अंटिल देन, सॉरी एक चीज़ भूल गया था, और वो है कि एक शाउट आउट देना तो बनता है। वन ऑफ माई फ्रेंड गेव मी द संडे मोटिवेशन टू इवन डू दिस वीडियो एंड दैट इज़ अ वेरी स्वीट मैसेज फ्रॉम यू। इट्स राइट हियर, सो प्लीज़ हैव अ लुक एंड थैंक यू सो मच फॉर द मोटिवेशन एंड सपोर्ट।